ये फायर अलार्म का स्मोक डिटेक्टर है जिसमें फायर आया हुआ है। तो अलार्म हटाने के लिए मैं जा रहा हूँ, इसको फॉर्मेट करूँगा। तो देखिए इसको रीसेट कर दिया। रीसेट करने के बाद ये बजेगा, उसके बाद इसको बर्जर कैंसिल कर दिए और ये रीसेट हो गया। अब ये वीडियो मैं अपने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर को भेज दूंगा कि मैंने इसे सही कर दिया।